भाभी कौन सा लोगी? ये वाला। अरे बहन की मौसी, तेरे तो लाले लग गए, हा हा हा। हवाई हंगामा आप क्या लोगी? ये वाला। अरे तेरी किस्मत चमकी, मेरी फूटी। तू मरेगी या बचेगी? बचूंगी। भैंस की मौसी, ये क्या तमाशा? तू तो अब गया। मेरी बीवी मेरा इंतजार कर रही, थोड़ा रहम कर। ये लूंगी। ओ नो, मुझे लोमड़ी की टट्टी लगानी पड़ेगी। अरे तमराज में आओ, ये लूंगी। इसे मीठा जहर दे देता हूँ। वाह मजा आ गया। रॉकेट से झोलू झटका मार दिया रे। बेटा, अगर तुम लोग को भी अच्छी नौकरी चाहिए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो। मेरा आशीर्वाद पाने के लिए कमेंट करो। जय मां सरस्वती।